इंदौर में होलसेल रेट में 3,999 में वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हो तो आ जाओ, दिलवा दो। साथ में गिफ्ट चाहिए तो गिफ्ट में बैग और चांदी का सिक्का दोनों मिल जाएगा। उसके लिए आपको इंदौर में मालूम भी लाना है। इस साइड आपको राजकुमार बीच मिल जाएगा, इस साइड आपको मालूम का गेट मिल जाएगा। आपको विनोद कलेक्शन के साइड वाली गली में अंदर जाना, सीधे जाके लास्ट में जाके आपको राइट लेना है। थोड़ा आगे जाओ तो राइट में मिल जाएगा आपको बालाजी इलेक्ट्रॉनिक्स। यहाँ पे 3,999 की स्टार्टिंग प्राइस में आपको वॉशिंग मशीन मिल रही। इतनी सस्ती वॉशिंग मशीन कोई नहीं देगा। साथ में 8 साल की वारंटी मिल रही। आपको छोटी वॉशिंग मशीन लेना है या बड़ी लेना, सभी तरह के यहाँ पे वॉशिंग मशीन मिल जाएगी। साथ में गिफ्ट चाहिए तो गिफ्ट भी चांदी का सिक्का और बैग दोनों मिल जाएगा। एक बार यहाँ पे जरूर आइए।